जैगवार लैंड रोवर अपनी लोकप्रिय एक्सके रेंज कार्स को वापस लाने की योजना बना रही है। एक्सके रेंज 2014 में बंद कर दी गई थी और स्पोर्ट्स कारों की पूरी रेंज लाने की अपनी रणनीति के तहत एक्सके रेंज वापस लाई जाएगी। ये जानकारी JLR हेड ऑफ प्रोडक्ट स्ट्रेटेजी के हैनो किर्नर द्वारा मीडिया को दी गई थी। इससे पहले जैगवार के डिजाइन प्रमुख इयान कैलम ने स्पोर्ट्स कारों के परिवार के विकास के बारे में भी यही कहा था। असल में पिछले साल कैलम ने ऑटोकार यूके से कहा कि एक फिर से विचार किए गए एक्सके पर काम शुरू हो गया था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें। ऑटो अड्डा चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट करके हमें बताएं।